जब पुतला हमारी तरफ मुड़ा, उसके चेहरे पर इंसान की आंखें थी। पार्ट 1 में हमने देखा मैं और स्नेहा झाड़ियों के पीछे छुपे थे और सामने पुतला हिलने लगा। अचानक वो धीरे धीरे हमारी तरफ मुड़ा। हमारे होश उड़ गए क्योंकि उसके चेहरे पर इंसान जैसी आंखें थी। स्नेहा डरकर भागने लगी, लेकिन उसका पैर गड्ढे में फंस गया। मैं उसे निकालने गया, तभी पुतला अचानक गायब हो गया। हमने पीछे मुड़कर देखा, वो हमारे ठीक पीछे खड़ा था। उसने स्नेहा का हाथ पकड़ लिया और उसे खेत के अंदर घसीटने लगा। मैं चिल्लाया, स्नेहा स्नेहा। लेकिन तभी पुतले के अंदर से किसी बच्चे की आवाज आई, मुझे बचाओ। पुतले के अंदर बच्चा कौन था? पार्ट 3 में असली सच।